अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अलमुतनजीन वर्कर्स। क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप तमाम दोस्तों की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए। दोस्तों आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए एक वाटर इंस्टेंट गीज़र है। इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें पानी का फ्लो बहुत ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से ये ऑन नहीं होता। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस पाइप को एक बेंड आ चुका है, जिसकी वजह से पानी का फ्लो नहीं है। अब इसकी जगह इस पाइप को यहाँ से और यहाँ से काट के इसकी जगह नया पाइप लगाएंगे। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपनी कीमती राय से आगाह कीजिएगा, ताकि आपके लिए हम बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बने बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि मैंने पाइप के दोनों सिरों को काट लिया है, जो कि ख़राब हो चुके हैं बेंड की वजह से। अब मैं इसकी जगह एक नया पाइप लगाऊंगा, जिसकी मैंने एक साइड पे वेल्डिंग कर ली है। अब दूसरे साइड लेने के लिए बॉडी के अंदर फिक्स करके साइड लेके अब इधर से भी मैं इसको वेल्डिंग कर दूंगा। इसकी फिटिंग करूंगा। सबसे पहले मैं इसका एग्जॉस्ट लगाऊंगा, जिसे हम लोगों में चिमनी भी कहा जाता है। दोस्तों देखें, मैंने इसको अपने फिट कर लिया है। ये हमारा हो गया टेम्परेचर सेंसर और ये ओवरहीट सेंसर, ये मैग्नेट सेंसर हो गया। हमारी बैटरी का कवर जो है, यानी कि बैटरी की डब्बी जो है वो ख़राब हो चुकी है सलों की, इस जगह मैं अब नई डाल दूंगा। बैटरी के कनेक्शन यानी कि सेलों के कनेक्शन करूँगा। ये हमारी एलईडी होगी। ये ओवरहीट सेंसर का जैक हो गया, थिम्बल। और ये हमारे हो गए बैटरी के थिम्बल, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। दोस्तों अभी मैं ऑन करके आपको चेक कराता हूँ कि इसको कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक किया जाता है। मैं भी इसके अंदर बैटरियाँ फिक्स कर दूँ और उसके बाद ऑन करके चेक करते हैं इसको कि इसको स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक किया जाता है, ताकि आप अपने गीज़र को स्टेप बाय स्टेप चेक करें कि कौन सा पार्ट फॉल्टी है इसमें। सबसे पहले मैं इसके सारे जैक निकालूंगा। ये हमारा हो गया किट का जैक, जिसको मैंने चेक किया, हमारी किट बिल्कुल सही काम कर रही है। ये हमारा जैक हो गया बटन का, यह मैंने बटन साथ अटैच कर लिया है और ये हमारा बटन भी काम कर रहा है। ये देखिए बटन बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। और मैं इसको मैग्नेट सेंसर के साथ अटैच कर दूंगा। और मैग्नेट सेंसर को चेक करने के लिए आपको एक मैग्नेट की ज़रूरत होती है। आमतौर पे इसके अंदर एक मैग्नेट होता है जो पानी के फ्लो से ऊपर नीचे होकर मैग्नेट सेंसर को ऑन करता है। मेरे पास अभी पानी की सप्लाई नहीं है, इसको मैं बाहर मैग्नेट से चेक करूँ। जैसे देख रहे हैं हमारा मैग्नेट सेंसर भी बिल्कुल ओके है।
अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है, इसको ऊपर नीचे करके भी आप चेक कर सकते हैं। ये हमारे हो गए LCD के जैक। अभी मैं LCD से अटैच करके चेक करता हूँ कि LCD काम करती है या नहीं करती है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपनी कीमती आराम से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं एक नई वीडियो में। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।